बिल्कुल नरम, बिल्कुल जी बहुत बेटर फील कर रहा हूँ। पहले से मेडिसिन खा खा के तंग आ चुका था, मगर बहुत आपका माशाल्लाह, आई एम रियली इंस्पायर ऑफ यू, तो आई एम फीलिंग बेटर। अस्सलाम वालेकुम जी, दिस इज सुलमान फिरोज़, आई एम एन एक्सरसाइज फिजियोलॉजिस्ट एंड कायरोप्रैक्टर। आज की इस वीडियो में हम आपको मिलवाने वाले हैं अब्दुल वाहिद खान साहब से। ये हमारे पास जी टोबा टेक्सिंग से तशरीफ़ लाए हैं। इनकी कंप्लाइंस ये है कि इनकी गर्दन में दर्द है, इनकी कमर में दर्द है और वो रेडिएट करके लेफ़्ट लेग में जाती है। तो आज इनका दूसरा सेशन है। ये सारी पेन के अलावा इनके स्पाइन में स्टिफनेस भी है और इन्हें सर्वाइकोजेनिक हेडेक भी है। इनकी गर्दन की वजह से सर में अक्सर इन्हें दर्द भी होता है। आज इनका दूसरा सेशन है। अभी इन्हें एडजस्ट करते हैं। हमने जब इन्हें पहली दफ़ा चेक किया तो इनके स्पाइन में थोड़ी सी सबलक्सेशन थी और इनके पेल्वस में मिसअलाइनमेंट थी, जिसकी वजह से पेन वगैरह काज हो रही थी। आज इनका दूसरा सेशन करते हैं, इनके एडजस्टमेंट करते हैं, उसके बाद इनका रिव्यू लेते हैं कि इनकी तबीयत कैसी है। खान साहब आप उल्टा लेटेंगे ज़रा, बिल्कुल जिस्म ढीला छोड़ देंगे, बिल्कुल रिलैक्स छोड़ देंगे, ढीला, नरम, ये वाली काफ आपकी बहुत स्टिफ है। ये वाला हिप इनका कंपैरेटिवली नरम है। देखें मैं टांग को एक्सटेंड कर रहा हूँ, हिप अपनी जगह पे स्टेबल है, लेकिन जैसे मैं इसको करता हूँ साथ ये हिप भी ट्विस्ट होता है। ये देखें, ये साइड स्टक है थोड़ी सी, ये कंपैरेटिवली रिलैक्स्ड है, ये स्टक है। कमर बिल्कुल रिलैक्स्ड, कंधे ढीले। मैं इस पर हल्का सा वेट डालूंगा, आप लंबा सांस बाहर निकालेंगे, से बिल्कुल रिलैक्स छोड़ देंगे, बिल्कुल ढीला, ये ऐसे नीचे, चेहरा रिलैक्स्ड, दूसरी तरफ चेहरा रिलैक्स्ड, लास्ट, पाँव ढीला, बिल्कुल नरम, फिर ढीला, नरम, ढीला, बिल्कुल ढीला छोड़ देंगे पाँव, बिल्कुल रिलैक्स छोड़ देंगे, घुटने फोल्ड कीजिएगा, ताकत से आपस में जोड़िएगा, आपस में, ठीक है। पाँव सीधे कीजिएगा, बिल्कुल रिलैक्स छोड़ देंगे, बिल्कुल ढीला जिस्म, गिरते नहीं, बेफिक्र है, सांस बाहर, ठीक है। कमर ढीली, पेट नरम, सांस बाहर, बिल्कुल रिलैक्स छोड़ देंगे, पेट बिल्कुल रिलैक्स छोड़ दें, बिल्कुल रिलैक्स, जी जनाब, एक तरफ, शोल्डर रिलैक्स्ड, बिल्कुल ठीक है। सर नीचे, बिल्कुल रिलैक्स छोड़ देंगे, बिल्कुल ढीला, नीचे नीचे देखेंगे, कंधा ढीला, बस लास्ट, ऊपर देखेंगे, बस लास्ट, कंधे ढीले, ढीला, ये वाला, बाजू दिखाइएगा, 1 मिनट,
जी जनाब। जी बहुत बेटर फील कर रहा हूँ पहले से। मेडिसिन खा खा के तंग आ चुका था, मगर बहुत आपका माशाल्लाह, आई एम रियली इंस्पायर ऑफ यू। तो आई एम फीलिंग बेटर। अच्छा, गर्दन का जो कड़ा हुआ है, कमर की जो दर्द है, उसमें कुछ बेहतरी है? उसमें हाँ जी काफ़ी फ़र्क पड़ा है। ठीक है, आज हमने ना आपको एक्सरसाइजेज सिखानी है। राइट। वो एक्सरसाइजेज हमारी स्पाइन के मसल्स को थोड़ा सा स्टेबल रखेंगी, जिसकी वजह से हमारी जो अलाइनमेंट आउट हो जाती है वो नहीं आउट होगी। राइट। आज भी हमारा पेल्विस इम्बैलेंस था थोड़ा सा, तो राइट। ये है कि कुछ एक्सरसाइज है वो करेंगे, अल्लाह का जी, जी। फजल होगा, इंशाल्लाह बेहतरी आ इंशाल्लाह। जाएगी। ठीक हो गया, ओके जनाब।